सर फैक्ट्स चेक। ओके, बोन ब्रूथ टू रीग्रो कार्टिलेज। देखिए बोन ब्रॉथ बेसिकली इज अ प्रोटीन एंड लाइक एवरी प्रोटीन इट गेट्स कन्वर्टेड टू अमीनो एसिड्स, तो उससे आपका कार्टिलेज तो ग्रो नहीं होता है, सो इट इज अ फॉल्स कंसेप्शन। कैल्शियम टैबलेट्स पोस्ट 30। पार्शियली ट्रू, यस। पहले तो अपना ब्लड टेस्ट कराइए, अगर कैल्शियम पे आप लो हैं तो यू शुड टेक कैल्शियम, या आपको अगर इसकी डेफिशिएंसी के सिम्टम्स हैं तो डेफिनेटली यू शुड टेक कैल्शियम सप्लीमेंट्स। नी कैप इज worn out। फॉल्स, इट्स अ फॉल्स स्टेटमेंट। हमेशा आपके घुटने से आवाज आती है तो इसका मतलब ये नहीं कि वो आपकी नी कैप जो है वो वॉर्न आउट हो गई है, कुछ भी माइनर टेंडिनाइटिस पेन हो सकता है। क्रैकिंग नकल्स कॉजेज आर्थराइटिस। कंप्लीटली फॉल्स। बेसिकली जो हमारे जॉइंट्स में सैनिवल फ्लूइड होता है उसमें एयर बबल्स होते हैं, मोस्ट कॉमनली नाइट्रोजन, तो जब वो पॉप करते हैं उसकी वजह से वो साउंड आती है, इससे कोई आर्थराइटिस नहीं होता है। Walking is enough to build muscles। फॉल्स। वॉकिंग इज गुड फॉर योर हार्ट, इट हेल्प्स यू टू मेंटेन वेट, लेकिन अगर आपको मसल ग्रो करनी है तो आपको वेट ट्रेनिंग करनी है।